गाइस, ये तो हम सभी जानते हैं कि अभी नवरात्र चल रहा है और नवरात्र के समय सभी के घरों में प्याज लहसुन दोनों ही बंद हो जाते हैं हर साल। मगर क्या आपने कभी सोचा आखिर इसके पीछे कोई साइंटिफिक रीजन है या लोग इसे सिर्फ और सिर्फ मान्यता के अनुसार या अंधविश्वास के कारण मानते आ रहे हैं? मगर आपको भी लगता है या कोई अंधविश्वास है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें। दरअसल हमारे वेदों और पुराणों में कोई भी बातें अनसाइंटिफिक नहीं है, बल्कि हर बात के पीछे कोई ना कोई साइंस छुपा हुआ है। इसके पीछे भी बहुत बड़ा साइंस है, चलिए जानते हैं। दरअसल क्लास 9 या 12 के टॉपिक एनर्जी में हम सभी ने पढ़ा है कि नेचर में कुछ ऐसे भी पार्टिकल्स हैं जिसके पास अपनी अलग एनर्जी होती है, जिसके कारण वह किसी भी अनदर पार्टिकल के नेगेटिव या पॉजिटिव एनर्जी को अट्रैक्ट या रिपेल कर सकते हैं। वैसे ही प्याज और लहसुन के अंदर भी एक ऐसा ही पार्टिकल होता है जिसका नाम सल्फोनियल हाइड्रोक्सिक आयन है, जो सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव पावर को ही अट्रैक्ट करता है। और नवरात्र के समय हमारे घरों में हमेशा पूजा का काम चल रहा होता है और पूजा के समय नेगेटिव पावर घर के अंदर रहना सही नहीं है, इसलिए उस समय प्याज और लहसुन को पूर्णतः वर्जित कर दिया जाता है। इसलिए कहा जाता है अपने वेदों को जज करने की कोशिश मत करें, बल्कि उन्हें पढ़ने की कोशिश करें।